चलने दो यहाँ से। चलने दो, महल के अंदर जान दो, चलने दो सीधे। हमारे विनोद भाई आज लाल बाग में तो हल्का मचा रहे इधर। ये गाड़ी खड़ी कर दी ना, नहीं तो यहीं से उठाने वाले थे वो। Hey. झंडा इधर कर, वो वीडियो में कर रहा मैं। क्या देखेगा ये हमारे विनोद भाई स्टैंड करते हुए यहाँ पे एंट्री से पहले। कहाँ विनोद भाई, चलने दो चलने दो चलने दो चलने दो। हमारे विनोद भाई स्टैंड करते हुए यहाँ पे। भाई आज तो बहुत ठंड लग रही है 26 जनवरी में। सुबह से ही मौसम ठंडा है, फिर भी हम निकल चुके हैं राइड करने। हमको मारो गोली, आज करेंगे फुल एंजॉय। बहुत ठंड तो बहुत लग रही है, चिपक रही है एकदम ठंडी ठंडी हवा। अभी ये जा रहे हैं अभी नेशनल पार्क अभी। चल दो भाई। चलने दो, चलो। तो गाइस अब हमारी राइड कंप्लीट हो चुकी है। क्या हुआ? चलो फिर मिलते हैं ना नेक्स्ट वीडियो पे और मिलेंगे। तो गाइस अब निकल रहे हैं रूम की ओर। हमारी राइड कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको, लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मेरे वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं लोग, एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। किस राज्य से, किस स्टेट से देख रहे हैं, ताकि हमें भी पता चले। हम आगे भी ऐसे ही नए वीडियो
चलाते रहेंगे। आज काफ़ी एंजॉय किया है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक ज़रूर ठोक दीजिएगा। और इसी के साथ अब वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। अगले नेक्स्ट वीडियो पर बहुत जल्द मिलते हैं दोस्तों। तो अब चलते हैं, बाय।